न्यूज़ टाइम 24 वो नज़र जो रखे सबकी खबर। देखिए क्या है पूरी खबर न्यूज़ टाइम 24 पर। आने वाली खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली खबरें आप तक आसानी से पहुंच सके। न्यूज़ टाइम 24 में फिर एक बार आपका स्वागत है। अब खबर सीहोर जिले से, जहां पर सीहोर जिले में बारिश के चलते कुलांस नदी भी उफान पर आ गई। वही ग्राम पिपलिया धाकर के पुल के ऊपर पानी आ गया। पानी आ जाने की वजह से गांव के आसपास का सड़क संपर्क कट गया। श्यामपुर में भी बाढ़ के हालात बने हुए हैं। श्यामपुर के मेन मार्केट में भी पानी भर गया है। कुलांस नदी के पास बने पिपलिया धाकर पुल के ऊपर करीब 3 फीट के ऊपर से पानी बहने लगा, जिससे आवागमन बंद हो गया। बताया जा रहा है कि आसपास के ग्रामीण इलाके में तेज बारिश के चलते पानी बढ़ गया और कुलांस नदी से लगे पिपलिया धाकर पुल के ऊपर पानी आ गया। लोग जान जोखिम में डालकर पुल पार करते नजर आए। क्षेत्र में झमाझम बारिश का दौर जारी है। चारों ओर पानी पानी ही दिखाई दे रहा है। पार्वती और पपनास नदी उफान। आष्टा में शनिवार रात से क्षेत्र में झमाझम मूसलाधार बारिश हो रही। रविवार को भी दिन भर बारिश होती रही। बारिश के चलते क्षेत्र में चारों ओर पानी ही पानी दिखाई दे रहा। क्षेत्र की जीवनदायिनी पार्वती नदी पपनास नदी भी पूर जा रही है। लगातार बारिश के कारण नगर में बुधवारा परदेसीपुरा पुराना बस स्टैंड, शंकर मंदिर रोड, पुराना भोपाल इंदौर मार्ग, दरगाह के पास, शमशान घाट एवं भोपाल नाका क्षेत्र में पानी भरा गया है। हाईवे पर रोड पर पानी भर आने से वाहन चालकों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सबसे ज्यादा परेशानी पुराना भोपाल इंदौर मार्ग पर भोपाल तरफ से एवं कन्नौज मार्ग तरफ से आने जाने वाले वाहनों एवं यात्री बसों को परेशानी उठाना पड़ रही है। इसी तरह रात भर की बारिश से पार्वती पपनास नदी पूर जा रही है। क्षेत्र के नदी नाले भी पूर जा रही है। रविवार के सुबह जब लोग उठे तो चारों तरफ पानी ही पानी दिखाई दे रहा था। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीण मार्गों पर कई जगह पानी जमा हो गया है। नदी नालों पर पानी भरने से ग्रामीण क्षेत्र के कई मार्ग बंद है। इस कारण नगर से चलने वाली ग्रामीण क्षेत्रों में कई बसें बंद है। सीहोर से वृंदा विश्वकर्मा की रिपोर्ट।